गए हैं इधर बजाज के सर्विस सेंटर। अरे वो कैंप लगाया था, फोन आया था कि गाड़ी धुल रही साफ हो से। ये बताइए गाड़ी कितनी की आवाज कर रही है? आपको सुनाई दे रही है आवाज? नहीं, आप चेक करो, सच्ची चीज हो चेक करो। वो वॉश वगैरह करवाना था, कैंप लगाया ना, फोन आया था कि फ्री में हो रहा है, उधर ही चले। आप ले जाओगे कि मैं लेके जाऊं? और चंदन भैया कैसे हो? लो भैया गाड़ी आगे ले जाऊं कि यहीं छोड़ दूं? अच्छा चलो गाइस देखते हैं। आगे ले आऊं मैं? मुझे लगा कह रहे हो यही खड़ी कर दो। हाँ और आगे? अच्छा मेन, अरे यार स्लिप होता है जी, आप लगा लो। रुको देखें, हो गया। ये ग्लव्स पहना था ना, स्लिप करता है पीछे से। चेन थोड़ा साफ कर दो चंदन भैया, चेन बहुत गंदी हो गई है। देखो भाई अपनी गाड़ी एकदम मस्त धुल रही है। पीछे हट जाती है भाई। वाह धुल भी गई इतनी जल्दी। गाड़ी में खड़ी रहती यार, तेरी काम भी चेक करता है। यहाँ से 160 है, इसमें भी किक है। ये 160 ही लेता क्या एनएस? किक तो इसमें भी था, सीट इसकी भी ठीक ठाक थी, बस ये था कंफर्टेबल नहीं था, स्प्लिट सीट था, इसलिए थोड़ा सा वो लेना पड़ा मुझे। N150 बहुत पतली लग रही है ये, N150 कितनी चौड़ी लग रही है पीछे से। एनएस वैसे बहुत कॉमन गाड़ी हो चुकी भाई, हर कोई मुझे दिखता है एनएस पे। एन तो थोड़ी सी रेयर है। काम करवाने में? हाँ अरे ये तो वहां पे साबुन लगा हुआ है चंदन भैया टंकी पे। इससे बस गियर में फंस रहा तो कट कट की आवाज आ रही थी, वो दिखवाना था मुझे।
जस्ट ये खुला है वैसे गाड़ी चला के लेके जाओगे क्या? अच्छा स्लो। अरे यार तो उतारनी भूल गई। ये कटकट की आवाज सुनाई दे रही है यार इंजन से? कटकट की आवाज आ रही है? थोड़ा रेस दो। क्या करो भैया? नहीं क्या कह रहे हो? हाँ मेरी बाइक तो भाई मुझसे ज्यादा तो मुझे दूसरों पे सूट लगती है, अच्छी लगती है। और भैया कैसे हो? बढ़िया। अरे ये बताओ, ये गाड़ी चलाते हैं तो थोड़ा सा कटकट का साउंड आता है, कोई गड़बड़ी है क्या उसमें? इंजन से ही? इंजन से ही? अब मुझे समझ में नहीं आता कहाँ से आता है, इंजन से आता है कटकट हल्का का आता है? क्या तो गया लड़का आ रहा है साउंड। वैसे गियर भी फंसता है, पहला दूसरा गियर सही है, तीसरा गियर जब चढ़ाएंगे उतारेंगे तो फंसेगा। देखो दिया तो चला कर रहा है बंदा। आ रही क्या कुछ साउंड है यार? साउंड आ रही है इंजन से? एकदम धुआं धुआं हो गया। भैया एक चीज बताओ, ये पहला दूसरा गियर इसका सही लगता है, ठीक है, तीसरे गियर से गियर फंसता है, तो क्या क्लच से कोई दिक्कत है कि कुछ मतलब इसमें प्लेट लेट या कुछ दिक्कत है क्या? इसे बदलवा चुका हूँ मैं, जब गिरी थी एक बार स्टार्टिंग में तो ये मुड़ गया था तो बदलवाया था मैंने फर्स्ट सर्विसिंग में। और इसका ये भी कि पांचवें गियर में इसकी पावर ही नहीं लगती है। हाँ इसे पावर ही नहीं लगती है, कुछ होती नहीं क्या पावर उसमें? हाँ होती है। वही तो, अब जैसे मैं भी गया था ये रुड़की हाईवे पे, ठीक है, चल रही थी, मतलब हल्की सी ढलान होगी, ज्यादा ढलान भी नहीं थी, मतलब हाईवे देखे हो ना रुड़की वाला, यहाँ से गया क्लेमेंट टाउन होते हुए, चौथे गियर पे पावर जा रही है इसकी, ठीक है, और चौथे गियर लिमिटर आया, मैंने पांचवा गियर मारा तो स्पीड बढ़ने से घटने लगी। बताओ। है कौन सुरेंद्र? मैंने देखा भी नहीं। ये है क्या सामने सुरेंद्र? ढाल पे क्या? हाँ अच्छा चलो पूछूं सुरेंद्र कौन है, या कोई वो अनिल उनियाल साहब से बोल दूं? तो गाइस अब हमारा काम यहाँ से हो गया है, अब हम निकल रहे हैं यहाँ से। और भाई टेपर का थोड़ा सा दिक्कत आया है, इन्होंने खुद बताया, लेकिन इन्होंने बोला है कि उसके लिए गाड़ी छोड़नी पड़ेगी थोड़ा, तो गाड़ी अभी तो नहीं छोड़ूंगा मैं,
मतलब अभी टाइम ही नहीं है, इनके पास भी नहीं है, मेरे पास भी नहीं है उतना टाइम कि गाड़ी छोड़ा जाए। तो इनको भी लग रहा है दिक्कत आ रही है, टेपे टेपे क्या एडजस्ट वगैरह करना पड़ेगा। तो वो कह रहे हैं अगले संडे ले आओ या फिर मंडे वगैरह। तो फिर पैसे ले आते हैं अगले संडे मंडे, जैसा भी ठीक हो। गाड़ी नहीं पॉली सर्विस करी, ये टेपेट की दिक्कत आ रही है इसमें थोड़ी, जिन लोगों ने खुद देख के बोली है। टेपेट की दिक्कत आ रही है, ठीक है। वो बोले कि चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ऐसा कि बहुत ही गड़बड़ हो गया, अगर बिना चला सकते हो। जब बहुत ज़्यादा दिक्कत आने लगे तो शाम के हो तो बहुत आना, या फिर कह रहे हैं अगले हफ्ते कभी भी, मतलब 3-4 घंटे इनको लगेंगे, पूरा गाड़ी खुलेगा, खुल के वो सही होगा। तो मगर ठीक है, कोई नहीं, अगली बार तो कल तो चलो मंडे हो गया, ऑफिस है तो कल तो टाइम मिलेगा ही मुझे। अब यही है कि नेक्स्ट वीक सैटरडे इनकी छुट्टी होती है, संडे है हमारे पास, संडे को फिर सुबह आना है। ठीक है, तो बस एक धुलने के बाद भाई जो ब्रेक, क्या बताऊँ, ब्रेक लेकर धुलने के बाद लो फ्यू, चलो बाद में करवाएंगे, आगे करवा लेते हैं। और भाई यहाँ तो भाई अभी कैमरा बहुत ओवर हीट कर रहा है। माइक लगाया ना मैंने अलग से, ये नया माइक लिया है मैंने डिजिटेक का वायरलेस, भाई कैमरा इतना गंदा ओवर हीट कर रहा है, 4K इतना गंदा ओवर हीट, मैं क्या बताऊँ। हालांकि वो अलग बात है कि हाँ भाई धूप बहुत है, गर्मी है, लेकिन कैमरा बहुत गंदा ओवर हीट कर रहा है मेरे साथ, हद ओवर हीट कर रहा है, हद ओवर ओवर हीटिंग में से तो बार बार आ रहा है। अभी मैं छुआ तो भाई इतना गंदा कपड़ा था ना, इतना गंदा, क्या बोलूँ मैं।